इसलिए अल्लाह का कुरान कहता सारा जान बेवफा औलाद बेवफा माल कोठी बे बेवफा बंगला बे अल्लाह का कुरान कहता मैं वफादार हूँ वाले अगर तू रात को सोती वक्त आयतल कुर्सी कहती है तीन मरतबा पढ़कर अपने दरवाजे पे फूक दिया करे आयतल कुर्सी कहती है मालिक कायनात की कसम रात तू तो सोया कर तेरे घर की हिबादत करना मेरी जिम्मेदारी तबारक लदी कहती है और लवा लेकर तू आदत बना ले हर रोज ईशा की बात मेरी तिलावत करके सोया करे रोजाना का मामूल बना ले मालिक के कायनात की कसम मरने के बाद तुझे सब छोड़ के चले जाएंगे मैं अल्लाह का कुरान कबर में तेरे पास रहूंगा तबारक अल्लाह जी कहती है मैं कबर में भी तेरी साथ और कयामत के दिन तेरी निजात करा के दम लूंगी कितना कुरान अल्लाह का कुरान वफादार है अब तो लोग डरते ही नहीं अभी कई दिन हो गए अखबार तो तुम लोग ज्यादा पढ़ते हो हम तो अखबार पे पैसे नहीं खर्च करते मियावाली के करीब रेल कार और बस का तसादुम हुआ पैंतीस आदमियों का एक सेकंड में कीमा बन गया और अखबार ने लिखा था कि पूरा मोजा इकट्ठा होकर किसी के कत्ल की सूला कराने चला था उन्हें मालूम न था हम सब चले जाएंगे रोज मर रहे लोग धड़ाधड़ धर। एक्सीडेंटों में बीमारियों में परेशानियों में दम निकल रहा है बैठे बैठे दम निकल रहा है इसीलिए खुदा कहता है सुम्मा तुकुम सुम अजमुकुम इम दिला रही बबी तुम आजाद नहीं तुम मुझे हजारों मरतबा बुलाओ मैं तुम्हें नहीं भुला सकता कैसे भुलाऊं तो अल्लाह का कुरान बड़ा वफादार है सूरत यासीन कहती अगर तू सुबह के वक्त मेरी तिलावत कर लिया करे शाम तक हर हादसे से हर फितने से तेरी हिफाजत करना मेरी जिम्मेदारी शरीफ छोटी सी सूरत है वो कहती अगर तू तीन मरतबा मुझे पढ़कर अपनी माँ को बख्श दे तेरी माँ की कबर पे मैं पूरा कुरान बन के पहुंच जाऊ जनाबी फारू के आदम रुदिल्ला इतना बड़ा जवान इतना बहादुर जवान काली कमली वाले ने झोली फैला फैला के मांगा मालिक की कायनात ने खुश हो हो करके दिया लोगों ने देखा फारू के आदम करवटें बदल रहे हैं बेताशा रो रही है किसी ने पूछा क्या बात है तू तो बड़ा बहादुर है तुझे क्या परेशानी पर मैं ऑल आज उम्र को कबर अंधेरा याद आ गया हम कबरों के पास से ऐसे गुजर जाते हैं जैसा कि बाजार में से गुजरते हैं कभी नहीं सोचा यहां ये यह वकील पड़ा है ये वजीर पड़ा है ये चेयरमैन पड़ा हुआ है ये बड़ा करोड़ापति पड़ा हुआ है खबर पे फेरा मारने वाला कोई जनाब फारूक आजम रजीला की शहादत हुई मदीने पाक में अंदाज़ा लगा किसी की शहादत की गवाही देने के लिए ओहद के पत्थर आएंगे किसी की शहादत की गवाही देने के लिए तबूक की मट्टी आएगी किसी की शहादत की गवाही देने के लिए हूनैन की मट्टी आएगी किसी की शहादत की गवाही देने के लिए दरख्त आएंगे कपड़ा आएगा मगर जब फारूक आदम की बारी आएगी खुदा की कसम नबी का मसल्ला आएगा फारूक की शहादत की गवाही देने के लिए मेरे नबी का मुसल्ला आएगा मेरे नबी का मिंबर आएगा मेरे नबी की मस्जिद आएगी खुदा का कुरान आएगा फजर की नमाज आएगी सारा मदीना आएगा इतना उलूल आजम इंसान ऐसे बड़े बड़े लोग इस दुनिया में आए कई लोग उम्र से बेचारे जलते हैं सड़ते हैं बोला उम्र का इसमें क्या नुकसान है हमने तो ये देखा जहां उम्र नहीं वहां कक्ष नहीं तेरे पासपोर्ट में उम्र उम्र लिखी हुई होती है कि नहीं हाय हाय पासपोर्ट तेरा उम्र वहां भी मौजूद है जनाबी मकान पर काली कमली वाले तशरीफ लाए दरवाजे पे खड़े फरमाया जी घर मैं अंदर आया चाहता हूँ अंदर से आवाज आई अब्बा आप अंदर तशरीफ लाने से पहले अपनी चादर अंदर फेंक दे समझ गए तंगी है चादर फेंक दी तशरीफ लाए पूछा क्या बात अरज की अब्बा इतना कपड़ा भी नहीं है जो अपना बदन छुपा सकूं मदनी करीम सल्लास तशरीफ लाए से तो ज़हरा नमाज पढ़ती पड़ती गिर पड़ी मुसल्ले पे पूछा लगते जिगर क्या हुआ नूरे नजर क्या हुआ ये बात क्या बनी रोने लगी अब्बा आज तेरी बेटी का पाज दिल का फांता है पांच दिन हो गए रोटी नहीं खाई कोई शह दस्तियाब नहीं एक खजूर का डाना भी नहीं इसलिए कमजोरी आ गई इसलिए गिर गई हूं सरकार ने फरमाया लगते जिगर मुसल्ला उठा तू सारा ने मुसल्ला उठाया देखा नीचे सोने का ढेर लगा हुआ है फरमाया बेटी चाह। उठा लो। पर याद रखो इसकी जिम्मेदारी भी इसका जवाब भी में देना पड़ेगा खुदा की कसम पैगंबर की लगते जिगर ने सोने पे ठूक कर मुसल्ला डाल दिया मैं सोने का क्या करूंगी वसल्लम के बेहतरीन सारे सहाबा के सरदार सिद्धि के अकबर दोपहर के वक़्त मदीने पाक में मदीद नबूबे में धूम में बैठे हैं फारूक के आजम आए पूछाओ अबू बकर अभी तो नमाज का वक्त नहीं हुआ अभी से क्यों बैठे फरमाया फारूक दो दिल की भूख ने बेताब कर दिया फारूक के आगम फरमाने लगे अपना भी यही हाल है तीन दिन की भूख ने तंग कर दिया मैं भी घर से निकल आया जनाब मदनी करीम सब दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए इन हजरात से वजह पूछी इन्होंने बता दी हजूर की आंखों में आंसू आ गए फरमाया अबू बकर आज तेरे नबी का पांच दिन का फाका अबू अयुब अंसारी रजी अल्लाह तु के मकान पर तीनों हजरात तशरीफ ले गए पता चला क्या मकान पे नहीं है घरवाली ने कहा घरवाला नहीं है तो घरवाली तो है तशरीफ रखे आप खाना पकाया सामने रखा आपने एक रोटी पे सालन लगते हुए फरमाया पांच दिन का तो मेरा फाका है मेरी फातमा का ना जाने कितने दिनों का फाका है पहले ये रोटी उसे पहुंचा के आओ और बड़ी अजीम बात है शाह अब्दुल अजीज देलवी मुहदिस देलवी सब कहो रहमतुल्ला है अपनी तफसीर में लिखते हैं मैदान क्यामत बरपा होगा लगी होगी अंबिया गुजर रहे होंगे रसूल गुजरेंगे पैगम्बर गुजरेंगे कुतब गुजरेंगे अब दाल गुजरेंगे गुजरेंगे औलिया क़राम गुजरेंगे क़राम गुजरेंगे सारी दुनिया गुजर रही होगी आएगी काली कमली वाले की लगती जिगर की बारी फरिश्ता ऐलान करेगा या ترى الانبياء والاولياء يغضوا من ابصاركم आदम सफी नूह नजी उल्ला ए इब्राहिम खलील उल्ला ए इस्माइल सफी उल्ला ए मूसा कलीम उल्ला ए ईसा रूह उल्ला ए यूसुफ अल इस्लाम ए याकूब अल इस्लाम ओ सारे नबियो रसूलो साहब कराम की जमात कुतुबो अब डालो अब्दुल कादिर जिलानी बहाबुल हक सक्रिया मुल्तानी अली अहमद हजमेरी मईनुद्दीन चिश्ती अजमेरी बाबा फरीद तमाम के तमाम अपनी नजरें नीची कर लो इसलिए के खातून जन्नत पुलसराज से गुजरने वाली है कितना बड़ा मकाम है खातून जन्नत का रजी अल्लाह ना जो कुरान